आज मैंने नया फ्रिज मंगवाया है। आजा दिखाती हूँ। ये वाला तो पुराना फ्रिज है, कम से कम 10-12 साल पुराना, 10-12 साल पुराना। बहुत दिनों से ख्वाहिश थी बड़ी फ्रिज लाने का, तो ये मैंने बड़ा फ्रिज मंगवाया है। सैमसंग का बहुत बड़ा फ्रिज मंगवाया है। मेरे लिए तो बड़ा ही है, और इधर इतना सारा काम बढ़ गए हैं। मतलब यही सब काम बढ़ गया है, बहुत सारे ये सब काम करना है। तो मेरे एक सपना पूरा हुआ, वो भी फ्रिज का, बहुत टाइम बाद।